ये है अलबैक। मैं आया तो हूँ एयरपोर्ट वदा, मैं सोचे क्यों ना अलबैक खाती वञे। गुजरती इतना कर अलबैक है भाई, तो लेने अलबैक खाने तो आपको एक्सपीरियंस दिखे ना कि किमें जो है ना एक्सपीरियंस आपको चंगा लगता है अलबैक का, बहुत ज़बरदस्त है। और ये तो सऊदी है भी देने तले ग्राउंड फ्लोर में उत्था कर है भाई अलबैक अलबैक खाने ते दे कैसा एक्सपीरियंस रहा है। ये है अलबैक, बहुत ज़बरदस्त होंगी है। ये तो फिश होने की खास कर इन्होंने जी फिश खाओ, फिश तो बड़ी ज़बरदस्त है भाई। तो वाल असा ही ऑर्डर करे सो फिश का। पहले तो बिरा चाहिए पिछा आइसक्रीम दी, आइसक्रीम बड़ी VIP अलबैक वाले दी। आ गए थे तुरे बिरा अलबैक, ये शवरमा, ये डब्बा रोटी, असल जी शै ओ तेरी खैर मूँह तो पानी आ गए। हूँ तो खा के दिखे मतलब किमें जै जै खावनी वाला आ वने। चस की बात की चस नहीं तो डिप अलबैक खा के तो मेरे को तो मज़ा आ गया। तो मेरे को लगता तुस एडे बैठे तो कुछ चस आई हो सी। अगर तक वीडियो चंगी लगी हो तो एक लाइक कराया चा, सब्सक्राइब कराया चा, तो शेयर कराया चा।